अरे भाई, तू सौरव को क्यों रोस्ट कर रहा है रे? अरे मैंने कब किया यार सौरव को रोस्ट? तो तूने टाइटल में क्यों डाला है सौरव जोशी रोस्ट? अरे वो तो मैंने इसलिए डाला है क्योंकि जो सौरव जोशी को रोस्ट करते हैं उनको मैं रोस्ट करने वाला हूँ इस वीडियो में। ओ तो ऐसी बात है क्या? तो चलो दोस्तों, अपने अपने सीट बेल्ट बांध लो और चलते हैं एक अद्भुत दुनिया के सफर में। मेरा आज का ये वीडियो पीयूष जोशी के ऊपर लास्ट वीडियो होने वाला है। अब इसके बाद से मैं पीयूष के लिए कोई भी वीडियो नहीं बनाऊंगी। मैं सच बताऊं तो ये वीडियो बनाने का भी मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था, लेकिन क्या करे, व्यूज भी तो चाहिए। आई लॉस्ट माई लेग बिकॉज ऑफ सौरव जोशी। आई गॉट लेग कैंसर बिकॉज ऑफ सौरव जोशी। आई गॉट बाल्ड बिकॉज ऑफ सौरव जोशी।